हाँ तो फिर धूप छाँव हो रहा। आज 20 तारीख है, 20 मार्च 2023। आज मंडे है। चलिए गुलाब गांच का स्टेटस देख के आता हूँ, क्या हाल है गुलाब गांच का। वेल एक गुलाब की जगह में अब 3-4 बर्ड्स जो था वो भी खिल गए। ये फर्स्ट वाला खिला था, अब ये सूख रहा है। और ये होगा सेकेंड, उसके बाद ये थर्ड, और ये फोर्थ होगा, और ये लास्ट वाला खिल गया।